वेलकम टू एडुजोस। एडुजोस में आप सभी लोग का स्वागत है। देखिए, इस वक्त मैं मौजूद हूँ रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड भोपाल की वेबसाइट पर। ठीक है, कई बार नोटिफिकेशन जो है कई वेबसाइट्स पर आ जाते हैं, कई बार नहीं आते हैं। तो ये टाइम होता है उनका, वो अपने अपने टाइम के हिसाब से बोर्ड जो है वो अपडेट कर देता है नोटिफिकेशन। तो ये ग्रुप डी से रिलेटेड नोटिफिकेशन है, इस बोर्ड ने अपडेट किया है। देखिए, सबसे पहले यहाँ पर आपको देखो 10/8/2018 को 2/2018 जो ये वैकेंसी है, ये ग्रुप डी की नोटिफिकेशन नंबर है। ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है लेवल 1 ग्रुप डी के आवेदकों के लिए आवश्यक सूचना। तो इस वीडियो में हम लोग यही बात करेंगे कि अभी जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन आया है वो क्या है। मैंने सभी वेबसाइट चेक किया, उसमें सिर्फ भोपाल की वेबसाइट पर यह इन्फॉर्मेशन है जो अपडेट है आरआरबी भोपाल की वेबसाइट पर। तो आइए सबसे पहले मैं इस नोटिफिकेशन को ओपन कर लेता हूँ आपके सामने और देखते हैं कि इस नोटिफिकेशन में क्या कहा गया है। ठीक है, ये नोटिफिकेशन डाउनलोड हो चुका है और डाउनलोड होकर ये सामने आपके आ चुका है नोटिफिकेशन। ठीक है, इस नोटिफिकेशन में देखिए, ये नोटिफिकेशन यहाँ पर दिया हुआ है रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड भोपाल की तरफ से। ठीक है, इसमें लिखा गया है कि 2/2018 जो नोटिफिकेशन है आवेदकों के लिए सूचना है, उनके लिए जो ग्रुप डी के लिए उक्त परीक्षा के लिए आवेदकों को सूचित किया जाता है कि परीक्षा की तिथि निर्धारित नहीं हुई है। पहली बात तो ये कर लीजिए कि परीक्षा की तिथि अभी निर्धारित नहीं हुई है। तो किसी भी यूट्यूब चैनल पर या किसी भी सोशल मीडिया पर आप लोग जो वायरल देख रहे हैं कि परीक्षा का डेट आ गया, इस दिन परीक्षा होगा, तो ये बिल्कुल गलत जानकारी है। क्योंकि यहाँ पर साफ लिखा हुआ है परीक्षा की तिथि अभी निर्धारित नहीं हुई है, अतः उक्त परीक्षा के लिए कॉल लेटर अभी डाउनलोड नहीं होंगे। दूसरा पॉइंट लिखा है उन्होंने, परीक्षा की तिथि निर्धारित होने की सूचना एवं नियमानुसार ई कॉल लेटर डाउनलोड करने की सुविधा रेलवे भर्ती बोर्ड भोपाल की वेबसाइट rrbpl.nic पर उपलब्ध कराया जाए। यानी भोपाल ने अपने बारे में बताया कि जो आप लोग को जो जानकारी दी जाएगी कि ई कॉल लेटर कहाँ से डाउनलोड होगा, तो भोपाल की वेबसाइट से। उसी तरह से हर एक वेबसाइट, जो कि हर एक बोर्ड की अपनी अपनी वेबसाइट है, तो उस पर नोटिफिकेशन आ जाएगा। तो आप लोग को किसी भी सोशल मीडिया पर किसी भी तरह की जो खबर है, जो भ्रांतियाँ फैलाई जा रही है, उस पर विश्वास नहीं करना है। जब अधिकृत वेबसाइट पर नोटिफिकेशन आएगी उसको मानना है। अब यहाँ पर आ रहा है कि विश्वसनीय सूचना के लिए रेलवे भर्ती बोर्ड भोपाल की इस अधिकृत वेबसाइट को ही विजिट करें। यानी जो लोग भोपाल में भरे हैं फॉर्म, उनको कहा गया है कि भोपाल की वेबसाइट पर ही देखें। बाकी और जो लोग हैं वो अपने अपने आरआरबी की वेबसाइट पर देखते रहें। वैसे जैसे भी नोटिफिकेशन आती है ज़रूर हम लोग वीडियो में बताएंगे। तो आपको बिल्कुल भी चिंता नहीं करना है। जब भी आरआरबी ग्रुप डी के लिए एडमिट कार्ड डाउनलोड होने की तिथि जारी होगी, परीक्षा की तिथि जारी घोषित होगी, वो हम ज़रूर वीडियो के माध्यम से आप सभी लोग को बताएंगे। ठीक है, अब तक यही सूचना थी। अगर वीडियो पसंद आई तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक यू सो मच।